माशाल्लाह से चूज़े बहुत बड़े हो गए हैं। माशाल्लाह से हमारे चूज़े बहुत बड़े बड़े हो गए हैं जी। देखिए हमारी मलका के चूज़े हैं और माशाल्लाह से खाना खुना खा रहे हैं, इनको दाना डाला है। माशाल्लाह से काफ़ी बड़े और हेल्दी हैं, एक्टिव हैं। और ये हमारी ब्लैक ब्यूटी के बच्चे हैं जो देसी चूज़े निकलवाए थे, और लाखी मुर्गी के चूज़े भी इसी के साथ हैं जो हमने इकट्ठे कर दिए हैं, लाखी मुर्गी को अलहदा कर दिया है। और ये हमारे माशाल्लाह से ब्लैक ब्यूटी के बहन के बच्चे हैं, ये भी माशाल्लाह से एक्टिव हैं, दाना खा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? आप सब खैरियत से होंगे। हम भी खैर खैरियत से हैं। तो मैं माशाल्लाह से आज अपने सेटअप पे आ चुका हूँ। तो मैं व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो आपको दिखाते हैं कि आज हमारा माशाल्लाह सेटअप टूर पे सब खैर खैरियत है, सब जानवर एक्टिव हैं। माशाल्लाह से चूज़े बहुत बड़े बड़े हो गए हैं, उन्होंने अपने पर वगैरह निकाल लिए हैं और माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। अल्लाह ने नज़र बस से बचाए। आप सबकी दुआएं चाहिए, आप सबका साथ चाहिए। तो अभी जो हमने अपनी चिता फैमिली को जो है वो खोल दिया है, वो बाहर चली गई है, बाहर फिर रही है। और ये माशाल्लाह से चिता फैमिली के 3 अंडे आज मिले हैं, क्योंकि कल मैं नहीं आया था तो इसलिए आज वो 3 अंडे मिले हैं। एक कल का है, 2 आज के, या 2 कल के, या 1 आज का। और ये हमारा लाखा माशाल्लाह से ठीक ठाक एक्टिव है। हमारा लाखा माशाल्लाह जो अजीब माशाल्लाह हिट होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। इसकी थोड़ी सी जो कमज़ोरी है वो दूर हो रही है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि जल्दी बहुत अच्छा हो जाएगा। उसके अलावा जी हमारा ये निक्के बहादुर साहब हैं, ये भी माशाल्लाह से एक्टिव हैं, ठीक ठाक हैं। ये हमारी लाखी मुर्गी, हमने इसको इसके साथ छोड़ा है। तो इसके चूज़े जो हमने अलग करके ब्लैक ब्यूटी के साथ छोड़ दिए हैं हमारी। और ये हमारी चीनी मुर्गी जो 3 अंडों पे बैठी हुई है, 1 अंडा ख़राब हो चुका है, 2 फर्टाइल हुए हुए हैं। अभी देखें ये इसमें से कितने चूज़े निकालती है, दोनों निकालती कि क्या करती है। बाकी माशाल्लाह से देखें जी आपके सामने सारे चूज़े दाना खा रहे हैं। ये देखें जी माशाल्लाह कितने एक्टिव हैं, इसकी माँ के साथ हैं। ये वाइट चूज़े हैं और ये एक चूज़ा ढीला लग रहा है नाज़रीन। तो इसको जो है ना देखते हैं, इसको कुछ हुआ है, इसको क्या हुआ है। इसको लग रहा है इसके सर पे कोई चोट लगी हुई है। ये देखें नाज़रीन, ये मैंने चूज़ा एक पकड़ा है, ये थोड़ा सुस्त हुआ हुआ था। तो ये इसके सर में ना कोई चोट लगी है, किसी ने मारा है इसको, बहुत बुरी तरह से इसके ठूंगा मारा हुआ है, ये क्या मारा हुआ है। तो इसकी वजह से ये थोड़ा ढीला है। प्यारा सा फुल वाइट चूज़ा है ये हमारा। ओए छलांग लगा दी इसने मेरे हाथ से। थोड़ा सा अपनी चोट की वजह से ना ढीला हुआ है। अल्लाह करे अब ये इसकी चोट ठीक हो जाए, सही रहे। अभी तो फ़िलहाल माशाल्लाह एक्टिव है, थोड़ा सा खा पी रहा है। ये देखें ये माशाल्लाह बाकी चूज़े खा पी रहे हैं, सब एक्टिव हैं। वो हमारा कोको है, हमारे कोको भी माशाल्लाह से एक्टिव हैं। कोको साहब भी बस कहते हैं कि मुझे खुला छोड़। कोको साहब आपको नहीं छोड़ना। मुझे इसको खुला छोड़ें तो ये बाहर फिरने के बजाय ना मुर्गियों को तंग करना शुरू कर देता है। तो लेकिन इसके जो है ना थोड़ी सी कलगी पर सफ़ेदी आ रही है, जो कि नहीं आनी चाहिए, ये बहुत गलत बात है। और ये जी हमारी ब्लैक ब्यूटी माशाल्लाह अपने 6 चूज़ों के साथ माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव चूज़े लेके फिर रही है, माशाल्लाह से ठीक ठाक है। इसको भी हम खोलते नहीं, अभी ये पिंजरे में ही रहते हैं। इंशाल्लाह जल्दी जो है ना इनको भी खुला छोड़ेंगे।
और इधर से जनाब आपको दिखाते हैं अपने ब्लैक ब्यूटी के मलका के चूज़े। ये देखें जी माशाल्लाह से मलका के चूज़े माशाल्लाह से सारे के सारे माशाल्लाह से हेल्दी हैं, एक्टिव हैं और माशाल्लाह सेहतमंद हैं। नाज़रीन थोड़ी देर लाखे को खोलते हैं। आ जाओ लाखा जी, आप बाहर आ जाओ। लाखा साहब थोड़ी देर घूम फिर लें, फिर उसके बाद थोड़ी देर निके बहादुर को फिराएंगे, खोलेंगे। नाज़रीन लाखा बच्चों को जो है ना खाने के लिए बुलाता है, इसको खाना खिलाता है। ये बड़ी अच्छी बात है कि ये चूज़ों को कुछ नहीं कहता। और हमारा निका बहादुर जो है वो भी चूज़ों को कुछ नहीं कहता, वो भी ऐसे चूज़ों को खिलाता खिलाता। और ये हमारी ब्लैक रानी जो है ना चूज़ों को बाहर ले जाना चाह रही है, लेकिन इनको बाहर जाने नहीं देना क्योंकि बाहर बिल्ली का ख़तरा है। बिल्ली आ गई तो इनको पड़ सकती है बिल्ली। माशाल्लाह माशाल्लाह सारे चूज़े एक्टिव और भाग दौड़ रहे हैं, खा पी रहे हैं। माँ इनको खाना खाना सिखा दिया है माशाल्लाह। सब ने अपने अपने पैर निकाल दिए हैं माशाल्लाह, काफ़ी बड़े हो गए हैं अभी। और जी वो देखें जी हमारा चिट्टा बाहर खड़ा है, चिट्टा फैमिली। और मुर्गियाँ किधर हैं चिट्टा जी आपकी? मुर्गियाँ चिट्टे की मुर्गियाँ मिट्टी में खेल रही हैं। ये देखें जी मुर्गी में मिट्टी में खेल रही हैं। ये हमारा चिट्टा रखवाली पे खड़ा है और मुर्गियाँ नहा रही हैं मिट्टी में। ये देखें नाज़रीन हमारी ब्लैक चीनी जो है ना वो बाहर आ गई है उठ के इंडों पर से दाना चुना खाना मिट्टी में खेलने के लिए। और ये चिट्टा साहब उसको तंग करें। चलो चिट्टे जो चिट्टा जो है ना उसको तंग करने के आ गया। ये हमारी ब्लैक चीनी है। दुआ करें इसके बाद जो 2 अंडे हैं फर्टाइल वो चूज़े निकाल ले ताकि ये भी चूज़ों के साथ फिरे। इंशाल्लाह थोड़े दिनों में निकल आएंगे, 2-4 दिन में चूज़े निकल आएंगे इसके भी। ये क्या हुआ? ये डर के अंदर चली गई है, ये डर के अंदर चली गई है, अंदर चली गई है डर के। और जी लाखे को ज़रा बंद करते हैं, काफ़ी देर हो गई इसको खुले हुए। चलो लाखा जी अब अंदर चलो। और थोड़ी सी निके बहादुर की फिरने की बारी है। निके बहादुर को बाहर निकालते हैं। लाखे को बंद कर दिया है तो अभी हम जो है ना निके बहादुर को खोलते हैं ताकि ये थोड़ी देर घूम फिर ले। आप अंदर रहो लाखी। चलो ये देखिए नाज़रीन निका बहादुर आ गया बाहर। ये देखें ये भी चूज़ों को कुछ नहीं कहता बल्कि उनको खिलाता है। और ये देखें जी ये हमारा हमसाया आया है अपनी मुर्गी खाने के लिए। इसको भी बहुत शौक़ है, ये हमारा हमसाया है, ये इसने भी रखे हुए हैं। नहीं बेटा इसके साथ नहीं छोड़ना, वो कुड़क है। ये देखें माशाल्लाह इसके अभी सील मुर्गी है, बड़ी प्यारी है। बेटा इसको बाहर ले जाओ, बाहर ले जाओ, बाहर ले जाओ इसको। ये देखो ये बहुत शौक़ से रखता है जानवर ही। इसने भी बड़े अच्छे रखे हुए हैं मुर्गियाँ। छोटे छोटे चूज़े लेके पाले हैं इस बेटे ने। बहुत शौकीन है ये भी जानवर पालने का।
तो ये देखें जी, हमारी ब्लैक रानी जो है वो चूज़ों को लेके थोड़ा सा बाहर आ गई है। तो थोड़ा सा बाहर आती है फिर वापस चली जाती है। ये देखें जी नाज़रीन, हमारा निका बहादुर भी बाहर आ गया, मट्टी में खेल रहा है। साथ काली चीनी मट्टी में खेल रही है उसके। चिट्टा फैमिली उधर फिर रही है। तो बस ये थोड़ी देर मट्टी में नहा धो लें, फिर इनको इंशाल्लाह जो है ना फिर बंद करते हैं। और ये देखें नाज़रीन, मौसम, हमारी ब्लैक रानी भी धूप सेक रही है और कैसे उस पर चूज़ा उसके ऊपर बैठा हुआ है माशाल्लाह से, और चूज़े उसके पास फिर रहे हैं। नाज़रीन चील को देख के शोर मचा दिया उन्होंने। लेकिन नाज़रीन धूप निकली हुई है और फिर भी जो है ना थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है। ये देखेंगे बारिश हो रही है और ऊपर आसमान पे देखें धूप है, हल्के हल्के बादल हैं, धूप है, लेकिन फिर भी जो है ना हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है। चील को देख के फ़ौरन अलर्ट हो जाते हैं चूज़े, बुनिया शोर मचा देते हैं, तो फ़ौरन भाग के अपने सेफ जगह पे हो जाते हैं। ये नाज़रीन आज कोको को खोलें। कोको जो आप जो है ना कोको को खोल तो देते हैं, लेकिन कोको साहब जो है ना इनको तंग करते हैं। चलो कोको आ जाओ बाहर, बाहर चले जाओ, बाहर चले जाओ, चलो शाबाश, बाहर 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 बाहर। लेकिन नाज़रीन कोको साहब भी बाहर चले गए। यार ये जो गधे आ जाते हैं ना गली में, ये बड़ा काम ख़राब है। निक्का बहादुर और चीनी डर के उठ के आ गए हैं, और वो चिट्टा फैमिली भी डर के दरवाजे में खड़ी हुई है। देखिए कोको साहब को जो है ना निक्का बहादुर साहब लड़ने के लिए घेर रहे हैं, और कोको साहब जो है वो मुर्गियों के पीछे भागने की कोशिश कर रहे हैं। ओ जी निक्के बहादुर साहब कोको को पड़ गए, कोको को पड़ गए निक्का बहादुर साहब। जैसे रानी साहबा पड़ गई कोको को। ओए हो, ये तो बड़ा काम ख़राब हो गया। कोको की शामत आ गई, अफरा तफरी मच गई नाज़रीन, कोको की शामत आ गई, अफरा तफरी मच गई। बाहर से निक्का बहादुर पड़ गया और अंदर से हमारी ब्लैक रानी पड़ गई कोको को। तो लिहाजा जो है कोको को बंद किया जाए। कोको साहब आप वापस चले जाओ, चलो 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 अंदर अंदर, कोको अंदर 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 अंदर, ओए अंदर, इधर चल। नाजरीन ये तो इसको कोको को खोलना तो बड़ा महंगा पड़ गया, क्योंकि जैसे वो देखें जी निक्का बहादुर लाखे के साथ लड़ने चला गया। निक्के बहादुर बुरी बात, चलो उधर चलो, फिर आप बंद हो जाओ, चलो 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 चलो। अरे यार क्या कर रही है, सारा काम गरम गरम हो गई। चलो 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 लकीम भाई राव, इधर चलो, इधर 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 चलो चलो। ओए हो नाज़रीन ये तो बड़ी अफरा तफरी मच गई थी एकदम से, बहुत ही काम ख़राब हो गया था, लड़ाइयाँ शड़ाइयाँ हो गई। तो बहरहाल कवर हो गया सब कुछ। कोको को वापस बंद कर दिया, निक्के बहादुर को भी बंद कर दिया। तो अभी जो लाखा साहब हैं वो लड़ाई के लिए तड़प रहे हैं कि मुझे खोल दो, मैं फिर लड़ूँ। तो इंशाअल्लाह ताला आज के लिए इतना ही बहुत है। आपने देखा जो कुछ हुआ और जो सूरत हाल की सारी आपको दी है। तो नाज़रीन मेरा चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। मुझे आप लोगों जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे, लाइक्स आएंगे, शेयर्स शो होंगे,
उतना ज़्यादा मैं अच्छे तरीके से बना सकूँगा और इसको मज़ीद आगे बढ़ा सकूँगा। तो प्लीज़ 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 आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसलिए आज का लोग यहीं एंड करते हैं। नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज़।